कहाँ से आप? सर मैं नैनीताल उत्तराखंड। क्या क्या प्रॉब्लम थी जब हमारे पास आए थे आपको? सर एक साइटिका की प्रॉब्लम थी लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में, और शोल्डर भी जाम रहता था। शोल्डर भी जाम? शोल्डर अब जाम है, खोल के दिखाई ऊपर नीचे करके। ठीक है सर, पहले से बहुत आराम बताओ, है। किसी तरह की कोई दिक्कत? नहीं, कम है, ऊपर भी पीछे भी जा रहे हैं तो साइड का कैसे कैसा हाल है? बहुत कम हो गया। कितने साल से दिक्कत थी ये? 10-12 साल से ज़्यादा हो। 10-12 साल से थी। तो आपको कैसा लग रहा है हमारे यहाँ पर आपको? बहुत अच्छा लगा। और लोगों को आप क्या बताना चाहेंगे? ये कहना चाहूँगा कि और कहीं जिसको भी इस तरह की समस्या है वो एक बार यहाँ आके जरूर एक बार दिखाए। ऑपरेशन की जरूरत? ऑपरेशन तो नहीं करा हमने? ऑपरेशन की जरूरत नहीं कोई हमने सर्जरी तो नहीं करी आपकी? कोई इंजेक्शन तो नहीं लगाया? इंजेक्शन भी, सिर्फ हमने क्या दिया आपको? फिजियोथेरेपी दी। थेरेपी दी। ठीक है, और कुछ तो नहीं दिया मैंने इससे आपको? कोई इंजेक्शन लगाया हो या फिर मैंने कोई ऐसा ऐसी टैबलेट खिला दी हो जिससे दर्द बंद हो गया हो? कोई नहीं। जो भी आपको रिजल्ट मिला वो सामने मिला। देखिए, हमारे यहाँ पे आप कभी भी आप आ सकते हैं फ्राइडे छोड़कर। व्हाट्सएप पे जो नंबर दे रखा है उस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं और डायरेक्टली हमारे पास आ सकते हैं।